हेलो माय डियर एस्पायरेंट्स, वेलकम टू द सिलेक्शन क्लासेस। तो जैसे कि दोस्तों 2-3 घंटे पहले ही मैंने आपको अपडेट दिया था कि आज CHSL 2019 का रिज़ल्ट आ सकता है, क्योंकि आज टेंटेटिव डेट थी। तो एज़ पर द स्पेक्यूलेशन आज जो है SSC ने रिज़ल्ट जारी कर दिया है। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले उन सारे बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशन जो कि नेक्स्ट लेवल DV के लिए रेडी हो चुके हैं, जो कि एलिजिबल हैं। तो आइए जानते हैं कि रिज़ल्ट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें कैसे कैसे हैं और क्या क्या हैं। तो यू कैन सी, ये नोटिस है, कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2019 डिक्लेरेशन ऑफ स्किल टेस्ट, जो कि टाइपिंग टेस्ट हुआ था। तो ये जो टेस्ट हुआ था दोस्तों, जो 30 सितंबर 2021 को टायर 2 का रिजल्ट हुआ था, जिसमें 28,000 बच्चे जो है वो क्वालिफाई हुए थे। और बेस्ड ऑन द कट ऑफ फिक्स बाय द कमीशन इन द स्किल टेस्ट, जो कि 13,088 बच्चे दोस्तों एलिजिबल हुए हैं DV के लिए। तो DV की डेट जब भी आएंगी वो मैं आपको बता दूंगा। तो डिटेल्स दे रखी है यहाँ पे, जो EWS की जो परसेंटेज कट ऑफ है एरर की, तो उसमें 10, और जो हमारा SC ST सबके लिए 10 है, और UR के लिए 7 है दोस्तों कट ऑफ परसेंटेज, मतलब जो एरर काउंटिंग की हम बात कर रहे हैं। तो कुल मिला के 13,000 बच्चे हैं, और 2300 बच्चे उसमें UR कैटेगरी के हैं। EWS के 54 बच्चे हैं। एंड ऑल क्वालिफाइंग कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू अपीयर इन द DV, जैसा कि मैं आपको बता ही रहा हूँ, जो कि जिसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी ही मिल जाएगा SSC के द्वारा। और ये दोस्तों डिटेल्स ऑफ एरर परसेंटेज ऑफ द कैंडिडेट इन द टाइपिंग टेस्ट विल बी अपलोडेड ऑन द कमीशन वेबसाइट। 9 मार्च को इसकी डिटेल्स आ जाएंगी, जो फर्दर जो डिटेल्स हैं, और आप अपना रजिस्ट्रेशन ID पासवर्ड डाल के उस चीज़ को 9 मार्च से लेकर 31 मार्च तक देख सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ, द अबव लिस्ट आर प्योरली प्रोविजनल एंड सब्जेक्टेड टू द कैंडिडेट्स फुलफिलिंग ऑल द एलिजिबिलिटी कंडीशन प्रिस्क्राइब्ड फॉर द रेस्पेक्टिव पोस्ट। तो दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर ऑल द स्टूडेंट जो कि नेक्स्ट लेवल DV के लिए क्वालिफाइड है। और बाकी जो लिस्ट है स्टूडेंट्स की 264 पेज का एक PDF है, वो आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप तो सिलेक्शन क्लासेस पर मिल जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप अपना रोल नंबर वगैरह या फिर जो लिस्ट दे रखी है, सो लिस्ट में नाम, रोल नंबर और कैटेगरी वगैरह दे रखी है, तो आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। सो मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन फॉर ऑल द स्टूडेंट्स हु हैव क्वालिफाइड फॉर द DV। सो सी यू सून इन द नेक्स्ट अपडेट। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बढ़ते रहिए, और प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल द सिलेक्शन क्लासेस। बाय बाय।